Please click red subscribe button. ज़रा नवाजी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से आपकी मोहब्बत मिलती रही तो आज की शाम एक हसीन रंगीन शाम होगी। आइए दोस्तों, इस प्यारे से गीत के बाद आप सभी के लिए पेश करते हैं किशोर कुमार साहब की प्यारी सी आवाज़। फिल्म कुदरत से लिया इस गीत को। गीत है हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। किशोरदा की इस प्यारी सी आवाज़ को लेकर आप सबके बीच कलाकार आए। उससे पहले मैं इस गीत के लिए इतना ही कहना चाहूँगा कि नया दौर है, नई बात तो सोचो। नया दौर है, नई बात तो सोचो। हो अगर बात पुरानी तो पुरानी लिख दो। जब बढ़ाया है कदम तो डरते क्यों हो कैलाश, पत्तों पत्तों पे मोहब्बत की कहानी लिख दो। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार उठाते हैं लोग, जाने जिंदगी कैसे बिताते हैं लोग। दिन भी यहाँ तो लगे बरस के समान। हमें इंतजार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कोई और देखे तो जलता है दिल। बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल। क्या क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता, ये दिल बेकरार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी